ରିଙ୍ଗରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ। ସୋ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଅଛି ଆମର, ଏ ପାର୍ଟିକଲ୍ ହାଭିଂ ମାସ୍ ଅଫ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ 10^-12 ଅଫ୍ ମାଇନସ୍ 24 ଗ୍ରାମ। ଦେନ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ପଚାରିଛି କ'ଣ, କାଲକୁଲେଟ୍ ଇଟ୍ସ ମିନିମମ୍, କାଲକୁଲେଟ୍ ଇଟ୍ସ ମିନିମମ୍ ଅନ୍ସର୍ଟେନିଟି ଇନ୍ ଭେଲୋସିଟି। ଇଫ୍ ଅନ୍ସର୍ଟେନିଟି ଇନ୍ ଇଫ୍ ଅନ୍ସର୍ଟେନିଟି ଇନ୍ ଇଟ୍ସ ପୋଜିସନ୍ ଇଜ୍ 6.625 ଇଣ୍ଟୁ 10^-10 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଠିକ୍ ଅଛି, ସେଥିରେ ସେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ଗିଭେନ୍ ଦେଇଛି କି ପାଇଟିକୁ ଆପଣ 3 ଭଳିଆ କନସିଡ଼ର କରିବେ। ତ ଅପସନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ମୁଁ ଲେଖି ଦେଉଛି, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କାଲକୁଲେଟ୍ କରୁଥାନ୍ତୁ। ଅପସନ୍ ହେଉଛି 8.33 ଇଣ୍ଟୁ 10^-5 ସେଣ୍ଟିମିଟର ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ। ଅପସନ୍ ବି ହେଉଛି 8.33 ଇଣ୍ଟୁ 10^5 ମିଟର ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ। ଅପସନ୍ ସି ଦିଆହେଇଛି 8.33 ଇଣ୍ଟୁ 10^7 ସେଣ୍ଟିମିଟର ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ। ଆଣ୍ଡ ଅପସନ୍ ଡି ଦିଆହେଇଛି 8.33 ଇଣ୍ଟୁ 10^7 ମିଟର ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ। ତ ଏଇଟା ହେଲା ଆମର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍। ତ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ସେ ଆମକୁ ପଚାରିଛି କ'ଣ, ଦେଖନ୍ତୁ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ଇଟ୍ସ ଭେଲୋସିଟି ଆମକୁ ସେ ପଚାରିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ଇଟ୍ସ ଭେଲୋସିଟି ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରନ୍ତୁ କରନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ଆନ୍ସର୍ କେତେ ଆସୁଛି କୁହନ୍ତୁ, ତାପରେ ମୁଁ ୟାକୁ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଆନ୍ସର୍ କହିବି। ଓକେ, ଆପଣମାନେ ୟାକୁ କରୁଥାନ୍ତୁ, ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ମାରିକି ରଖିକି ଆପଣମାନେ କାଲକୁଲେଟ୍ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ଗୋଟେ ଲେଖି ଦେଉଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ସୋ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର 2ଟା ବି ଲେଖି ଦେଉଛି, ଯାହାଫଳରେ କି ଆମକୁ ଆଉ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଲେଖିବାରେ ଏତେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବନି। କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର 2ଟା ମୁଁ ଲେଖି ଦେଉଛି, ଦେଖନ୍ତୁ, ଏ ପାର୍ଟିକଲ୍ ହ୍ୟାଭିଂ ଏ ମୋମେଣ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ଏ ପାର୍ଟିକଲ୍ ହ୍ୟାଭିଂ ଏ ମୋମେଣ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ 6.625 ଇଣ୍ଟୁ 10^-24 କିଲୋଗ୍ରାମ ମିଟର ପର୍ ସେକେଣ୍ଡ। ତ ସେ କହୁଛି କାଲକୁଲେଟ୍ ଇଟ୍ସ ୱେଭ୍ ଲେନ୍ଥ, କାଲକୁଲେଟ୍ ଇଟ୍ସ ୱେଭ୍ ଲେନ୍ଥ। ଅପସନ୍ ଲେଖି ଦେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ, 0.1 ଇଣ୍ଟୁ 10^-9 ମିଟର। ଅପସନ୍ ବି ହେଲା 0.1 ଇଣ୍ଟୁ 10^-8 ମିଟର। ଅପସନ୍ ସି ହେଲା 0.1 ଇଣ୍ଟୁ 10^-10 ମିଟର। ଆଣ୍ଡ ଅପସନ୍ ଡି ହେଲା 0.1 ଇଣ୍ଟୁ 10^-7 ମିଟର। ଠିକ୍ ଅଛି, ସୋ ଏଇଟା ହେଲା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର 2। ଆଇ ହୋପ୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ଆନ୍ସର୍ ଆସିଯାଇଥିବ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ନମ୍ବର 1 ପାଇଁ। ସାଉଣ୍ଡ ଶୁଭୁନି, ସାଉଣ୍ଡ ଯାହାକୁ ଆସୁନି କ'ଣ କରାଯିବ ସେମାନଙ୍କର, ସେମାନେ ଏପ୍କୁ ୟୁଜ୍ ବି ବି ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି, ଅପସନ୍ ବି କହୁଛନ୍ତି। ଓକେ ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖିବା ଅପସନ୍ ବି ଆସୁଛି କି ନାହିଁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ମୁଁ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିକି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛି, ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା କ'ଣ କହିଛି ଆମକୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ପଢ଼ି ନିଅନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ଭଲସେ। ଏ ପାର୍ଟିକଲ୍ ହ୍ୟାଭିଂ ମାସ୍ ଅଫ୍ 1 × 10^-24 ଗ୍ରାମ, ଗୋଟେ ପାର୍ଟିକଲ୍ର ମାସ୍ ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି ଏଣ୍ଡ ତା'ର ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ପୋଜିସନ୍ ଦେଇଦେଇଛି। ଓକେ, ତ ସେ ଆମକୁ ପଚାରିଲା କ'ଣ, ୟାର ଦେଖନ୍ତୁ, କାଲକୁଲେଟ୍ ଇଟ୍ସ ମିନିମମ୍ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ଇଟ୍ସ ଭେଲୋସିଟି। ତ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପୋଜିସନ୍, ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଭେଲୋସିଟି, ଏଇ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଉପରେ ଆପଣ କନ୍ସେନ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରନ୍ତୁ। ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ଭେଲୋସିଟି ଆଣ୍ଡ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଇନ୍ ପୋଜିସନ୍, ଏଇ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଆପଣ କେଉଁଠି ଶୁଣିବା ପାଇଁ ପାଆନ୍ତି, ଏଇଟା ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ। ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଗୋଟେ ଅଛି, ସେଇଠି ଆପଣମାନେ ଏଇ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ପାଇବେ, ଯେଉଁଠିକି ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପୋଜିସନ୍, ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ଭେଲୋସିଟି ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡ ଥିବ। ଠିକ୍, ତ ଏଇ ଦୁଇଟା ୱାର୍ଡରୁ ମୁଁ ଏତିକି ଖାଲି ଆଇଡିଆ ଲଗାଇ ପାରିଲି କି ଏଠି ମୁଁ କ'ଣ ଲଗାଇବି ନା, ଏଠି ମୁଁ ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଆପ୍ଲାଏ କରିବି। ଯଦି ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଆପ୍ଲାଏ କରିବି, ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ କ'ଣ କହେ ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଏଠି ଲେଖୁଛି ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍। ତ ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ କହେ ଆମକୁ କି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇମ୍ପସିବଲ୍ ଟୁ ମେଜର ଦ ଭେଲୋସିଟି ଆଣ୍ଡ ଦ ମୋମେଣ୍ଟମ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଭେଲୋସିଟି ଆଣ୍ଡ ଦ ମୋମେଣ୍ଟମ୍ ଅଫ୍ ଏ ମାଇକ୍ରୋସ୍କୋପିକ୍ ପାର୍ଟିକଲ୍ ସାଇମଲ୍ଟେନିୟସ୍ଲି।
माने कौन जदि आमको गोटे इलेक्ट्रॉन दिया है तो से इलेक्ट्रॉन रो साइमल्टेनियसली पोजीशन माने तारो इलेक्ट्रॉन टा कोठी अछि एंड तारो मोमेंटम मोमेंटम माने कौन मोमेंटम रो फॉर्मूला समस्त जानिथबे। देखो तो मोमेंटम होउछि मास इनटू वेलोसिटी फिजिक्स रे पढ़ीथबे तो एटी मास तो फिक्स अछि तो एठी आपनकर वेरिएबल के अछि वेरिएबल अछि वेलोसिटी। सो मोमेंटम रो ताहले आमे कौन आइडेंटिफाई करि परबा मोमेंटम रो आमे वेलोसिटी टा आइडेंटिफाई करि परबा। तो गोटे जदि माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल अच्छी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल माने किसी भी हो पारे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ये सब किसी भी हो पारे ठीक अच्छे। सो गोटे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल रो पोजीशन टा माने से को जगह अच्छी एंड तार वेलोसिटी टा को एक्जाक्टली कैलकुलेट करबाटा पॉसिबल नुहे ठीक अच्छे। काहेकि पॉसिबल नुहे सेटा मु थ्योरी क्लास रे कही सारी आपण मानको एबे भी कह दउछि। देखंतु हाइजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल रो फार्मूला टा होउछि डेल एक्स इनटू डेल पी इज ग्रेटर देन इक्वल्स टू एच बाय फोर पाई। एटा होची हाइजनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल रो इक्वेशंस। तो ए इक्वेशंस रे जदी पी टा को आपण देखिबे पी टा होची मोमेंटम दैट इज मास इनटू वेलोसिटी। सो एटी आपण कर वेरी के करबो वेरी करबो वेलोसिटी दैट इज मास टा फिक्स रहइबो। तो सेइ पई एटा को केमती लिखा जाय ना एटा को एमती लिखा जाय डेल एक्स इनटू एम इनटू डेल वी ए टाइप रो लिखा जाय दिस इज ग्रेटर देन एच बाय फोर पाई ठीक अछि एमती लिखा जाय बुझी आसिला। बिकॉज एटी वेरी के करुच्छी वेरी करुच्छी वेलोसिटी तो से लिखा होगा चेंज इन वेलोसिटी डेल्टा भी माने कौन चेंज इन वेलोसिटी। सिमिलरली डेल्टा एक्स कौन डेल्टा एक्स हूँ चेंज इन पोजिशन ठीक। तो यू आपण मैंने बाहर करेंगे कि कहीं दुटा को एक्जाक्टली कैलकुलेट करवाटा पॉसिबल नुहे। देखो जिते बड़े गोटे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल ने माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल ने तार मासटा कौन हम बहुत बहुत छोट हम बहुत बहुत छोट मैंने कौन मुझे नहीं पारि सपोज 0.00000001 सपोज करूँ एति किलोग्राम ने ठीक। तो यही पार्टा को जदि मुझ आणिकी कौन करी ना ये डिवाइड करी तो डिनोमिनेटर में जितेबाला आप गोटे बहुत ही छोट नंबर टाक रखिए तो ये जो पार्टा अच्छे ये पार्टा बर्तमान गोटे बहुत बड़ नंबर होमती ना आप रखु 1/0.00000001। तो यही जिते छोट करेंगे ये भैल्यूटा से बड़ होट इज यहाँ ऊपर को पड़े ऊपर को पड़गले ये के देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 10^6 हो तो तार पोजिशन टा के सही केस 10^6 होने मासटा जिते छोट हम माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जिते छोट सही केस रे तार पोजिशन टा बढ़ी बढ़ी पोजिशन बढ़ी बढ़ी मैंने एक्जाक्टली पोजिशन टा कैलकुलेट करवाटा पसबल हेनी। तो सही कहगला कौन माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल क्षेत्र में जदि गोटे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल अच्छे तो तार साइमल्टेनियसली पोजिशन एंड वेलोसिटी दैट इज मोमेंटम कैलकुलेट करवाटा पसबल नुहे ठीक। तो सही जिनसा सी एटी आमको क्वेश्चन देदेला देखो आमको तार मास देदेला एंड तार पोजिशन देदेला सी आमको वेलोसीटी पचारा। तो मासटा के देखो तो फर्स्ट अफ अल एम रैल्यूटा देला आमको 1 × 10⁻²⁴ ग्राम ठीक अच्छे एटा देला मास एंड आउ कौन देला पोजिशन दैट इज डेल एक्स ए वैल्यूटा के 6.625 × 10⁻¹⁰ सेमिटर देला एंड पाई रैल्यूटा आमको 3 दे एचटा आप समस्त जानते हैं एचटा हूँ प्लांक्स कन्स्टेंट। तो एच रैल्यूटा के एच रैल्यूटा होगी 6.625 × 10⁻³⁴ एंड यार यूनिट हूँ कौन यार यूनिट हूँ किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकेंड एटा हूँ प्लांक्स कांस्टेंट रो यूनिट ठीक। तो बर्तमान कौन करवा ये आम वैल्यू गुड़ाक पुट करवा आमको सी वेलोसिटी पचारि। सो वेलोसिटी ताहले केते आसबो देखंतु डेल वी इज इक्वल टू एच बाय फोर पाई एम भि। तो एच वैल्यू पुट करूँ के 6.625 × 10⁻¹⁴ किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकेंड डिवाइडेड बाय कौन आसो देखो 4 लिखु पाई जगह 3 पुट करूँ एम जगह पुट करूँ 1 × 10⁻²⁴ ग्राम एंड वेलोसिटी जगह पुट करूँ वेलोसिटी सॉरी एटी एक्स हम ना यहाँ एक्स हम एंड यहाँ डेल भी हम। तो ये आम कौन करवा सॉरी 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 गोटे मिनिट ये कौन हम ये वेलोसिटी हम एंड एटी एक्स हम ठीक अच्छे डेल एक्स हम। तो एक्स रैल्यूटा के एक्स रैल्यूटा दिखाई 6.625 × 10⁻¹⁰ सेमिटर। तो बर्तमान या कोई कैलकुलेट करेंगे कैलकुलेट कले के पाइबे देखो फर्स्ट कथा तो ये आपंकर ग्राम अच्छी ये सेमिटर अच्छी ठीक। तो ग्राम एंड सेमिटर को आम कौन करवा फर्स्ट अफ अल कनवर्ट करवा ठीक अच्छे किलोग्राम एंड मीटर को कनवर्ट करवा तो कैनसल हे। तो ये के पाइबा देखो 6.625 × 10⁻¹⁴ जदि किलोग्राम को ग्राम रे कन्वर्ट करेंगे तो 10³ मल्टीप्लाई हे एंड मीटर स्क्वायर को जदि कन्वर्ट करार अच्छे सेमिटर ताहले के 100 × 100 मल्टीप्लाई हम दैट इज 10⁴ हो। तो यहाँ हो गला ग्राम सेमिटर स्क्वायर पर सेकेंड डिवाइडेड बै 12
इंटू 10 to the power of -24 इंटू 6.625 इंटू 10 to the power of -10 ग्राम इंटू सेंटीमीटर। ठीक अच्छे तो यही देखो ग्राम ग्राम कैनसल होगा सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैनसल हो गला प्रथम कथ तापर 6.625 6.625 कैनसल होगा तापर देखो ये रहा 10 to the power of -34 10 to the power of -24 10 to the power of -10 तो युवा हो गला आप 10 to the power of -34 तो दिस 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 कैनसल होगा सबकि रहा किए देखो ऊपर रहा 1 × 10 to the power of 7 सेंटीमीटर पर सेकेंड डिवाइडेड बाय 12 तो 1/12 करूँ 1/12 जदि करेंगे तो यार वैल्यूटा के 1/12 आपंकर आसो 0.0833 × 10 to the power of 7 सेंटीमीटर पर सेकेंड। बर्तमान टी ऑप्शन को जीवा तो ऑप्शन में जाकि देखा जब देखो आमको कौन दिखाई 8.33 दिखाई ताने यू आम 8.33 कनवर्ट कर तो 8.33 जदि कनवर्ट करवा तो कौन करवा ये मल्टीप्लाय कर ठीक अच्छे दैट इज 100 मल्टीप्लाय कले दुटा पॉइंट आगक पलैब तो यू ताल कौन हो 100 डिवाइड होने आपर 7 रु 2 माइनस दैट इज 10 रु पावर 5 हो तो यही वैल्यूटा के आसो तेल 8.33 × 10 रु पावर 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड यहीटा हो अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी बुझी आसा तो आमको दिखाई है मास पोजिशन एंड प्लांक्स कन्स्टेंट पाइर वैल्यू सो से आम कौन काढ़े से आम काढ़े हाइजन मीन अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी तर एनसरटा के एनसरटा हम ऑप्शन ए बुझी आसा समस्त को या फिर कहार डाउट अच्छे कहतु जदि डाउट अच्छे कहतु या फिर आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा क्वेश्चन को जीवा 2 नंबर क्वेश्चन को देखु 2 नंबर क्वेश्चन करूँ ए पार्टिकल हैविंग मोमेंटम ऑफ 6.625 × 10 to the power of -24 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड कैलकुलेट इट्स वेवलेंथ आमको गोटे पार्टिकल मोमेंटम दिखाई तार वेवलेंथ पचार तो वेवलेंथ कैलकुलेट करूँ के ठीक अच्छे करूँ समस्ते ए ए ए समस्त ए आसला कैलकुलेट करी कह आपसर तो तापूर्व नेक्स्ट क्वेश्चन टा लिखी दिए ओके सहित एक्सप्लेन करुच्ची क्वेश्चन नंबर 2 टा तो से पर्यंत समस्ते ट्राए कर क्वेश्चन नंबर 2 टा क्वेश्चन नंबर 3 गोटे क्वेश्चन लिखी दूसरी देखो 3rd नंबर क्वेश्चन क्वीन सीरीज ऑफ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम इज प्रोड्यूस्ड स्पेक्ट्रम इज प्रोड्यूस्ड व्हेन एन व्हेन एन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम 7th एनर्जी लेवल 2 सेकेंड एनर्जी लेवल इन एन एटम ऑप्शन देला लिमान सीरीज ऑप्शन बी देला पाश्चन सीरीज ऑप्शन सी देला बाल्मर सीरीज एंड ऑप्शन डी देला पी फंड सीरीज। ठीक अच्छे तो युवा आमको देला तो कहतु समस्त ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 2 रनसरटा के आसला ओके अच्छा अच्छा आपने क्वेश्चन नंबर 3 रो भी आंसर दे देले ओके ओके ठीक अच्छे तो मुझे आंसर करुच्चे तेल क्वेश्चन नंबर 2 रो देखो क्वेश्चन नंबर 2 कौन देखो फर्स्ट ऑफ ऑल पढ़ी दिखाँ गोटे पार्टिकल आमको से कौन देखिए मोमेंटम देती तार वेवलेंस आमको कहला देखो मुझे आपको कहली मोमेंटम फॉर्मूला कौन आपने समस्त जानते मोमेंटम इज इक्वल्स टू कौन हुए मास इंटू वेलोसिटी। ठीक अच्छे मास इंटू वेलोसिटी अच्छा तो ये मोमेंटम दैट इज मास इनटू वेलोसिटी को लेकिन वेवलेंथ सहित गोटे आपर रिलेशन अच्छे जिते बड़े भी वेवलेंथ उपर आपको क्वेश्चन पचार तो दुटा आम इक्वेशन अच्छे गोटे हूँ डी ब्रोगली इक्वेशन आउ गोटे हूँ प्लैंक्स इक्वेशन। ठीक तो से दुटा इक्वेशन रू आप कौन काढ़ी पारे से दुटा इक्वेशन रू आप वेवलेंथ काढ़ी पारे तो मुझे कहूँ कि केत कौटा यूज करेंगे देखो फर्स्ट हूँ डी ब्रोगली
ठीक अच्छे डी ब्रोगली इक्वेशन डी ब्रोगली कौन कहे ना लैम्डा इज इक्वल्स टू एच बाय एम वि तो ये लैम्डाटा कौन लैम्डाटा हूँ आम वेव लेंथ एंड एचटा हूँ प्लैंक्स कांस्टेंट एंड एम विटा हूँ मास इनटू वेलोसिटी तो ये आप देखिपे कि क्वेश्चन में आम यूज करवा कौन डी ब्रोगली यूज करवा तापर नेक्स्ट जमीक मुझे कहली कि आउ गोटे आम पाखे इक्वेशन अच्छे दैट इज प्लैंक्स इक्वेशन ठीक अच्छे आउ गोटे इक्वेशन हूँ प्लैंक्स इक्वेशन सो प्लैंक्स इक्वेशन कौन कहे ना प्लैंक्स इक्वेशन कहे इ इज इक्वल्स टू एच न्यू तो ये न्यूटा कौन देखो सर न्यूटा हूँ आम फ्रिक्वेन्सी तो न्यूटा हूँ फ्रिक्वेन्सी तो न्यूरो वैल्यूटा आम कमी काल्कुलेट करेंगे आप समस्त जानते कि वेलोसिटी ठीक अच्छे वेलोसिटी इज इक्वल्स टू कौन होता है वेलोसिटी इज इक्वल्स टू हूँ डिस्टेंस अपॉन टाइम तो जदि आम वेव को देखा ठीक अच्छे वेव को देखा तो वेव केस रे आमर डिस्टेंसटा कौन हम डिस्टेंसटा हम आम वेव लेंथ एंड टाइमटा आम टाइम पीरियड हम तो यू जब मुझे वेलोसिटी को वी नेली एंड डिस्टेंसटा को मुझे वेव लेंथ नेली दैट इज लैम्डा आउ टाइमटा को जब मुझे टी नेली तो यही केस रे आम फ्रिक्वेन्सीटा कौन होता है फ्रिक्वेन्सीटा हूँ वन अपॉन टाइम पीरियड फ्रिक्वेन्सी फॉर्मूला समस्त जानते हैं वन बाय टाइमटा को फ्रिक्वेन्सी कहा जाए तो देखो ये जब मुझे फ्रिक्वेन्सी काढ़ी तो कौन करी लैम्डाटा को एपटे नहीं आसवि ठीक अच्छे लैम्डाटा को एपटे जब नहीं आसवि तो मुझे कौन पाइबी वन बै टी वैल्यूटा पाइबी तो वन बै टी इज इक्वल्स टू कैसे वेलोसिटी अपॉन लैम्डा आउ ये जो वन बै टीटा पाई ये हूँ फ्रिक्वेन्सी आई फ्रिक्वेन्सीटा को कमी डिनोट कराए फ्रिक्वेन्सीटा को न्यू सिंबल द्वारा डिनोट कराए तो ये कौन लिख पारे आपने न्यू इज इक्वल्स टू वेलोसिटी अपॉन लैम्डा लिखिपारे ठीक ना नहीं तो ये तेल न्यू जगह आम कौन पुट करें न्यू जगह आम पुट करें वेलोसिटी अपॉन सी तो ये वेलोसिटा को सी सिंबल द्वारा डिनोट कराए आपने दुटा को आइडेंटिफाई करने देखो न्यू आउ वेलोसिटी भितर बहुत जनकर कन्फ्यूजन हुए यहाँ भी वी टाइप लिखा होती है यहाँ भी वी टाइप लिखा होती है तो से वेलोसिटा को आज सी नहीं जातु ठीक अच्छे तो कन्फ्यूजन किसी हमने तो इज इक्वल्स टू कौन लिखे इज इक्वल्स टू लिखे प्लैंक्स कांस्टेंट इनटू वेलोसिटी अपॉन लैम्डा वेलोसिटी दैट इज सी अपॉन लैम्डा तो यहाँ आपको गोटे इक्वेशंस दिस इक्वेशंस इज कॉल्ड प्लैंक्स इक्वेशंस तो यही भी देखो आप कौन काढ़ीपारे लैम्डा काढ़ीपारे बट ये आपको कौन दिखाई थोड़ा एनर्जी दिखाई थोड़ा सहित आपको ये दिखाई थोड़ा वेलोसिटी जदि ये दुटा दिखाई है सही आम कौन काढ़ीपर वेव लेंथ काढ़ी पारा तो ये आमको इक्वेशन क्वेश्चन जो देखिए क्वेश्चन आमको से मोमेंटम देखिए आमको वेलोसिटी देनी एंड एनर्जी भी देनी तो आम यूज करवा कौन आम यूज करवा डी ब्रोगली वेव लेंथ रो इक्वेशन ठीक अच्छे तो ये आम यूज करवानी ये आम नेक्स्ट अलग किसी क्वेश्चन यूज करवा ठीक तो ये आम कौन आस वेव लेंथ इज इक्वल्स टू आस प्लैंक्स कांस्टेंट दैट इज 6.625 इंटू 10 टू द पावर ऑफ माइनस 34 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर सॉरी मीटर स्क्वायर पर सेकेंड एटा हो गला प्लैंक्स कांस्टेंट एंड मोमेंटम आमको कितने दिया है देखो मोमेंटम दिया है 6.625 इंटू 10 टू द पावर ऑफ माइनस 24 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड तो ये देखो कैंसल जदि हम यूनिट फर्स्ट ऑफ ऑल किलोग्राम किलोग्राम सेकेंड सेकेंड मीटर मीटर कैंसल हो गला सो गोटे मीटर ऊपर रहा एंड बर्तमान या कैंसल करूँ तो ये वैल्यू कितने पाइले आप देखो 10 टू द पावर ऑफ माइनस 34 माइनस ऑफ माइनस 24 मीटर तो ये वैल्यूटा को जब लिखे कितने आसो 10 टू द पावर ऑफ माइनस 10 मीटर यू जब फर्दर सॉल्व करेंगे यहाँ को एमती लिखिपारे 1 बाय 10 इंटू 10 टू द पावर ऑफ माइनस 9 मीटर लिखिपारे ठीक तो ये जो 1 बाय 10 टा आसा 1 बाय 10 टा को कौन लिखिपारे 0.1 लिखिपारे कि नहीं लिखिपारे 0.1 इंटू 10 टू द पावर ऑफ 9 मीटर तो यहाँ हो कौन वेव लेंथ रो वैल्यू यहाँ आमको कौटी दिखाई देखो ये आमको दिखाई क्वेश्चन नंबर 1 दैट इज ऑप्शन ए रे दिखाई सो ऑप्शन ए हम यार करेक्ट आंसर आई थिंक आपको समस्त को बुझी आसो या फिर कहार डाउट अच्छे कहतु जदि डाउट ना तो कहतु नो डाउट नेक्स्ट क्वेश्चन को करवा क्वेश्चन कहतु व्हेन ए सीरीज ऑफ हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम इज प्रोड्यूस व्हेन एन इलेक्ट्रॉन जंप्स फ्रॉम द 7 एनर्जी लेवल टू सेकेंड एनर्जी लेवल इन एन एटम जिते गोटे हाइड्रोजन आम एटम ना हाइड्रोजन एटम जो स्पेक्ट्रम गुड़ाक बाहर से स्पेक्ट्रम गुड़ाक जब आम देखा 7th एनर्जी लेवल रु ठीक अच्छे जदि सेकेंड एनर्जी लेवल को गोटे इलेक्ट्रॉन जंप करुच्छे तो से ही क्षेत्र में जो आपर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रमटा बनब जो आपर लाइनटा बनब तो से लाइनटा को आम कौन कह लिमान सीरीज कह पाश्चान सीरीज कह बाल्मर सीरीज कह पिफन सीरीज कह कौन कह कहु ओके जड़े कहले ऑप्शन सी बाल्मर सीरीज बाल्मर बाल्मर ओके बढ़िया तो यहाँ हूँ आपर कौन ना बोर्स मॉडल ठीक अच्छे बोर्स मॉडल जो आप हाइड्रोजन एटम अच्छे ऊपर क्वेश्चन का पचार देखा यही वर्ष ही बढ़िया तो यार आंसरटा हम बाल्मर सीरीज तो बाल्मर सीरीज बोली कमी जानते देखो आमर जदि आम देखा बोर्स मॉडल रे हाइड्रोजन एटम पर आम पाखे पांचटा सीरीज अच्छी ओके पांचटा सीरीज अच्छी गोटे हूँ लिमान सीरीज आउ गोटे हूँ बाल्मर सीरीज आउ गोटे हूँ पाश्चान सीरीज आउ गोटे हूँ ब्राकेट सीरीज
एंड आउ गोटे हूँ पिफंड सीरीज। तो ये जो पांचटा सीरीज अच्छी, पांचटा सीरीजटा के हुए देखो, जिते बड़े कौन हुए ना, आमर हायर एनर्जी लेवल रू, दैट इज एन सपोज करूँ, एन हूँ हायर एनर्जी लेवल, एन रू इलेक्ट्रॉनटा जब वन को जंप कला, ठीक अच्छे, फर्स्ट एनर्जी लेवल को जंप कला, तो सही क्षेत्र जो आमको सीरीजा मिले दैट इज कॉल्ड लिमान सीरीज। सिमिलरली बाल्मर सीरीज केत मिले, जितेबाद एन टू सेकेंड एनर्जी लेवल को जंप करते मिले बाल्मर सीरीज। तापर पाश्चियन सीरीज केत मिले, जितेबाद एन टू थर्ड एनर्जी लेवल को जंप करते मिले आमको पाश्चियन सीरीज। ब्राकेट सीरीज केतबाद मिले, जितेबाद एन रू फोर्थ एनर्जी लेवल को जंप कर इलेक्ट्रोनटा, तो से जो आमको स्पेक्ट्रमटा मिले दैट इज कॉल्ड ब्राकेट सीरीज। एंड जितेबाद एन टू फिफ्थ एनर्जी लेवल को जंप करते आमको जो सीरीजा मिले दैट इज पिफन सीरीज। ठीक बुझी आसा? तो अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कौन कहूँ सेवेन्थ एनर्जी लेवल रू सेकेंड एनर्जी लेवल को जंप करुँच, तो से जो स्पेक्ट्रमटा मिले से स्पेक्ट्रमटा को आम कौन कह बाल्मर सीरीज कह। क्वेश्चन तो आपको बुझी आसगला। तो बर्तमान ये से क्वेश्चन मन करूँ एमती पचारि था कि ये जो सीरीज गुड़ाक अच्छी एम भितर अल्ट्रा भायोलेट आपंकर कौ रिजन, ठीक अच्छे, कौ सीरीजा अल्ट्रा भायोलेट रिजन में रोहे, कौटा विजिबल रिजन में रोहे, आउ कौटा आपंकर इनफ्रा रेड रिजन में रोहे। ठीक, तो सही क्षेत्र में आपड़ कही था कि जो आम लिमान सीरीजा अच्छी, लिमान सीरीजा हूँ आम अल्ट्रा भायोलेट, दैट इज यूवी लाइट जो आप रही है, तो यूवी लाइट रो जितकी वेवलेंथ थाए लिमान सीरीज रो वेवलेंथ आपंकर सामान हेटा ता सहित, तामने से अल्ट्रा भायोलेट रीजन में रोहे जोटा कि आम खाली आखि को देखा ना। तापर जो बाल्मर सीरीजा रहा दैट इज हायर एनर्जी लेवल रू जितेबाला सेकेंड एनर्जी लेवल को जंप कै, तो से आमको जो स्पेक्ट्रम गुड़ाक मिले से स्पेक्ट्रम गुड़ाक हूँ आम विजिबल रीजन, मानने जो गुड़ाक कि आम देखिपर, ठीक अच्छे, मानने जब हायर एनर्जी लेवल रू सेकेंड को जंप कर सही क्षेत्र जो आप वेव गुड़ाक जो स्पेक्ट्रम गुड़ाक तैयारी हम से गुड़ाक आम खाली आखिरे देखिपर, विजिबल रीजन, विजिबल रीजन। बाकी जो तीन टा रहीगला पाश्चन ब्राकेट पिफंड, ये तीन टा हो आम कौन ना इनफ्रा रेड, ठीक अच्छे, इनफ्रा रेड रीजन। तो ये देखो जो आम विजिबल रीजनटा आसा, विजिबल रीजन में देखो आप लोअर वेवलेंथटा हूँ 400 नानोमीटर एंड हायर वेवलेंथटा हूँ 750 नानोमीटर, मानने यही रेंज भितर जब कौन भी आप पाए कौन स्पेक्ट्रम पाए से गुड़ाक आप विजिबल होता है, जदि या कम हो गला मैंने 400 रू कम हो वेवलेंथ तेल से अल्ट्रा वायलेट को पलब, आज जदि 750 रू अधिक हो गला वेवलेंथ से क्षेत्र से इन्फ्रा रेड रीजन को पड़े, तो मैंने पाश्चियन सीरीज ब्राकेट सीरीज पिफंड सीरीज वेवलेंथटा 750 रू अधिक होता है जोटा कि इन्फ्रा रेड को पड़ाए, आज जो 400 रू कम होता है सही आप लिमान सीरीज को पड़ाए। ठीक अच्छे, तो युवाक किए देखिपर युवाक आप जिते भी सब कुकुर बिलई गाई एम अच्छा एम सब अल्ट्रा वायलेट यू स्पेक्ट्रम को देख पारती। ठीक अच्छे, जो आप कहते भूत किसी आत्मा आसीज, तो से सब जिनस को किए देखिपर अल्ट्रा भायोलेट आप रिजन में रुहत जो गुड़ाक खाली आखि को देखा जाए सहीटा से मैंने फिल कर देखिपार। ठीक अच्छे, ओके, तो ये तो आपको बुझी आसा। तापर देखो नेक्स्ट आउ गोटे मुझे इम्पोर्टाट जिनस ये कहूँ, सपोज करूँ आम गोटे कौन रही है ना गोटे आम हाइड्रोजन एटम अच्छी, ओके, तो से हाइड्रोजन एटम्रु सपोज करूँ आम हायर अर्बिटा अच्छी कहते फिफ्थ, ठीक अच्छे, हायर अर्बिटा अच्छी फिफ्थ, तो ये हायर ऑर्बिट रू सपोज करूँ इलेक्ट्रॉनटा जंप कर तौक लोअर ऑर्बिट को जंप कर, तो सही क्षेत्र में आपको जब क्वेश्चन एमती पचारे कि टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम केते फॉर्मेशन हम, ठीक अच्छे, सपोज करूँ फिफ्थ आपंकर यहाँ हूँ गोटे हाइड्रोजन एटम्र न्यूक्लियस, फर्स्ट ऑर्बिट, सेकेंड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट, फोर्थ ऑर्बिट, फिफ्थ ऑर्बिट, ये प्रकार धरी नियंतु गोटे आप हाइड्रोजन एटम अच्छी, तो ये फिफ्थ ऑर्बिट रू जब सपोज करते गोटे इलेक्ट्रॉनटा एवं लोअर ऑर्बिट को जंप कर, फर्स्ट जंप कर सी फोर्थ को, तापर फोर्थ रू थर्ड को, थर्ड रू सेकेंड को, सेकेंड रू वन को, तो ये प्रकार जो जंप कर, तो ये क्षेत्र में टोटल लाइन स्पेक्ट्रम केते तैयारी हम। ठीक अच्छे, तो तार फॉर्मूलाटा हूँ कौन, जदि मन करूँ से एन्थ ऑर्बिट रे अच्छे तो टोटल नंबर ऑफ, तो ये देखते समस्त फॉर्मूलाटा मुझे कहीदे बिकॉज या उपर आम आज बहुत सारा क्वेश्चन करवा, ओके, नंबर ऑफ लाइन्स इन द स्पेक्ट्रम, नंबर ऑफ लाइन्स इन द स्पेक्ट्रम, तो कतोटी लाइन्स आम तैयारी हम, तो सही क्षेत्र में फर्मूला कौन हो एन इंटू एन माइनस वन डिवाइडेड बाय टू, जदि मन करूँ से फिफ्थ ऑर्बिट रू जंप हो, तो सही क्षेत्र में नंबर ऑफ लाइन्स के फाइव इंटू फाइव माइनस वन डिवाइडेड बाय टू दैट इज इक्वल्स टू फाइव इंटू टू दैट इज टेन। ठीक अच्छे, दसटा आपंकर नंबर ऑफ लाइन्स तैयारी हम, तो ये एनटा कौन, एनटा हूँ आम आउटर मोस्ट सेल, एनटा लिखि दिखुं, एनटा हूँ आउटर मोस्ट सेल, ता मैंने हायर ऑर्बिट। ठीक अच्छे,
एग्जांपल्स मुझे देखो छि केमती 10 टा फॉर्म हो देखो सपोज हमें एग्जांपल्स नेले कोन फिफ्थ ठीक अछि फिफ्थ तो फिफ्थ रु जदि आपण करो फर्स्ट ऑफ ऑल लाइन रु लाइन गुडा को फॉर्मेशन हबो फिफ्थ ऑर्बिट रु तो फर्स्ट कोन हबो फिफ्थ रु फोर्थ को गोटे आसीबो तापरे फिफ्थ रु थर्ड को गोटे आसीबो फिफ्थ रु सेकंड को गोटे आसीबो तापरे फिफ्थ रु वन को गोटे आसीबो ठीक अछि तो एगुडा को चारटा आपण करो लाइन स्पेक्ट्रम हे गला तापरे जो फोर्थ ऑर्बिट तो फोर्थ ऑर्बिट रु फिर से आपण करो लाइन स्पेक्ट्रम स्टार्ट हबो तामने फोर्थ रु थर्ड को जिवो तापरे फोर्थ रु सेकंड को जिवो फोर्थ रु वन को जिवो लाइन स्पेक्ट्रम ए प्रकार बनिबो तापरे कोन हबो थर्ड ऑर्बिट रु थर्ड रु कोन जिवो सेकंड को जिवो तापरे थर्ड रु वन को जिवो तापरे सेकंड ऑर्बिट को फर्स्ट ऑर्बिट को जिवो तो टोटल काउंट करो तो एटी चारटा एटी तीनटा सातटा आउ एटी टोटल तीनटा तामने टोटल 10टा आमर कोन हला लाइन तयारी हला कि नै तो एगुडा कहू छी टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम जेतेबेला आमर कोन हबो ना फिफ्थ ऑर्बिट रु इलेक्ट्रॉन ता जंप करिवो तो टोटल पाई गलो बट सी जितेबाला क्वेश्चन पचारिबो क्वेश्चन से आपण मानकू एमती पचारिबो कि टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम केते अछि तो सी आपण को क्वेश्चन पचारिबो टोटल नंबर ऑफ बाल्मर सीरीज केते अछि ठीक अछि बाल्मर सीरीज तो बाल्मर सीरीज माने सेठी आपण कोन काढिबे सेठी आपण एमती तो काढिबे नै कि टोटल नंबर ऑफ लाइंस केते तयार होछि बाल्मर सीरीज माने आमे जानिसै कोन ना हायर ऑर्बिट रु सेकंड ऑर्बिट को जंप कला माने बाल्मर सीरीज तयार हेबो तो देखो तो हमरो कोन कथा हले फिफ्थ रु जितेबाले सेकंड को जिवो तो गोटे बाल्मर सीरीज पाइबा तापरे कोन हबो फोर्थ रु जितेबाले सेकंड को जिवो आउ गोटे बाल्मर सीरीज पाइबा एंड थर्ड रु जितेबाले सेकंड को जिवो आउ गोटे बाल्मर सीरीज पाइबा तो टोटल नंबर ऑफ बाल्मर सीरीज केते फॉर्मेशन हबो सेई क्षेत्र रे तीनटा बाल्मर सीरीज फॉर्मेशन हबो बुझि आसिला तो एमते आपण को कैलकुलेट करिया पय पड़िबो जदी क्वेश्चंस पड़े तो मु क्वेश्चंस दउ छी वन बाय वन करंतु समस्ते जहाँ भी बुझे आतला से जनसडा मु आपण को बुझे देली तबे क्वेश्चंस करियार टाइम ठीक अछि तो देखो तो क्वेश्चंस दला हाउ मेनी स्पेक्ट्रल लाइंस आर सीन फॉर हाइड्रोजन एटम व्हेन इलेक्ट्रॉन जंप्स फ्रॉम एन टू इज इक्वल्स टू फाइव टू एन वन इज इक्वल्स टू वन इन विजिबल रीजन ठीक अच्छे इन विजिबल रीजन तो एक क्षेत्र में आप फाइंड करूँ कि टोटल नंबर ऑफ लाइंस के फॉर्मेशन हम विजिबल रीजन यार ऑप्शन किसी भी नहीं आप कहतु काउंट करके ओके विजिबल टा आपण कहउछन्ती 380 नैनोमीटर 760 को बुक रे 380 देसी को बुक रे 400 देसी तो आपण नहीं पारिबे से पाखा पाखी 400 पाखा पाखी ले मु सॉल्व करके कहउछ आपण मनकू प्रथम कथा जदि मु एटु कैलकुलेट करबी कि टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम केते फॉर्मेशन हबो तो टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम केते हिजबो हमरा देखंतु 5 * 5 - 1 डिवाइडेड बाय 2 दैट इज इक्वल्स टू 5 * 4 अपॉन 2 दैट इज इक्वल्स टू 5 * 2 दैट इज इक्वल्स टू 10 तो एतिक हमरो टोटल नंबर ऑफ लाइन स्पेक्ट्रम बनिबो बट से हमको पचारिनी टोटल से हमको पचारले कि विजिबल रीजन रे केते फॉर्मेशन हबो सो विजिबल रीजन पे हम कोन करबा देखंतु आमे देखिबा कि बाल्मर सीरीज रे केतोटी लाइंस फॉर्मेशन होउची सो बाल्मर सीरीज रे केते फॉर्मेशन हबो देखंतु 5 * 2 को गला गोटे लाइन आसीबो 4 टू 2 को गला गोटे लाइन आसीबो 3 टू 2 को गला गोटे लाइन आसीबो तो विजिबल रीजन रे आमे ए तीनटा ही लाइंस पाइबा ठीक अछि सो सी हमको पचार लागि टोटल नंबर ऑफ लाइंस सो विजिबल रीजन रे ताले केते आसीबो देखंतु विजिबल रीजन तो यार फार्मूला टा केते आइबो देखंतु हायर ऑर्बिट माइनस लोअर ऑर्बिट तो विजिबल रीजन रो ऑर्बिट आउची 2 ता माने एटा केते आसीबो ताले देखंतु डायरेक्ट फार्मूला कहि पाइबे 5 - 2 इज इक्वल्स टू 3 तो 3 इज बाय यार आंसर या फिर काउंट करके भी आपण माने कहि पाइबे 3 बुझि आसला सो यार आंसर टा हो 3 मु आपको बतईदेली फिर भी आंसर समस्त भूल कले से बहुत बढ़िया तापर जी नेक्स्ट क्वेश्चन को फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को देखु नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन इन बाल्मर सीरीज नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन्स इन बाल्मर सीरीज व्हेन एन इलेक्ट्रॉन jumps from 7th orbit to 1st orbit of hydrogen atom तो से कहला कि जितेबाला कौन हम ना गोटे हाइड्रोजन एटम्रे गोटे इलेक्ट्रोन टा 7th ऑर्बिट रु 1st ऑर्बिट को जम्प करबो तो सेते बेले नंबर ऑफ
बाल्मर सीरीज रे स्पेक्ट्रल लाइंस कहते हैं फॉर्मेशन हो तो अबे कैलकुलेट कर कि कौन तो कहते हैं आंसर आसो 5 5 5। ओके बढ़िया, आई थिंक आपण मन को समस्त को बुझी आसी गला। तो कौन करबे हायर ऑर्बिट माइनस लोअर ऑर्बिट, बाल्मर सीरीज रो ऑर्बिट नंबर होची 2 तो 7 माइनस 2 इज इक्वल्स टू 5 आसीबो। काउंट जदि कि करिकि करूछन तो एटा केते आसीबो 7 रो गोटे 2 को जीवो, 5 6 रो गोटे 2 को जीवो, 5 रो गोटे 2 को जीवो, 4 रो गोटे 2 को जीवो एंड 3 रो गोटे 2 को जीवो। तो केतटा हे गला, 5टा हे गला कि नहीं, 5टा हे गला। तो यार डायरेक्ट फार्मूला भी कहि परबे, देखंतु बाल्मर सीरीज रे ताहले आसीबो हमरो लाइन स्पेक्ट्रम 7 माइनस 2 इज इक्वल्स टू 5। काउंट करके कहतु या फिर फॉर्मूला लगे के करंतु, जहाँ करके कले भी आंसर 5 ही आसो। ठीक अच्छे, तापर जी नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन टा टे अलग टाइप अच्छे, तो समस्त टी भल से करेंगे। ओके फिफ्थ वाला 6th नंबर, द एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन सेकेंड बोर ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम इज, ऑप्शन दिया है -5.44 इंटू 10⁻¹⁹ इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सेकेंड दिया है -5.44 इंटू 10⁻¹⁹ कैलोरी, ऑप्शन सी दिया है -5.44 इंटू 10⁻¹⁹ किलो जूल एंड ऑप्शन डी दिया है -5.44 इंटू 10⁻¹⁹ जूल। तो कितने आंसर हम यार कहतु, से आमको कहला गोटे हाइड्रोजन एटम अच्छी तार सेकेंड ऑर्बिट रे गोटे इलेक्ट्रॉन अच्छी तार एनर्जीटा के ऑप्शन एटी आपको दिखाई कैलकुलेट करूँ आ कहतु 5 जो मैंने आंसर कहते प्रीवियस क्वेश्चन पे। ठीक अच्छे, सी बाकी मानकर आंसर कौन आसे कहतु, -5.44 10⁻¹⁹। हाँ सेटा तो दिखाई सबुत्र दिखाई यूनिट कौन हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट कैलोरी किलोजूल जूल, नंबरटा तो सबुटे समान अच्छे। जूल, ओके ঠিক আছে। এ ওকে ঠিক আছে। সরি এ ওকে ঠিক আছে, জনে ইলেকট্রন ভোল্ট জনে ডি এ কিলো জুল। ওকে তাহলে সমস্ত ভ্যারাইটি অফ অ্যানসার আসিগলা। ओके सर देखो यार फॉर्मूला कौन, एनर्जी कैलकुलेट करने फॉर्मूला होती जदि सपोज करूँ एनथ ऑर्बिट रे अच्छी, तो यार फॉर्मूला होती -13.6 इंटू जेड स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर, यहाँ हूँ आपंकर एनर्जी कैलकुलेट फॉर्मूला। ठीक अच्छे, सो यहाँ आपंकर यूनिट कौन हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट हम, बट जिते आपड़ ये जिनसा जूल रे कैलकुलेट करने चाहते तो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल्स टू के, वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इज इक्वल्स टू हूँ 1.6 इंटू 10⁻¹⁹ जूल, यहाँ हूँ वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आपण मैंने समस्ते कौन करेंगे ना, ये जो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट वैल्यूटा अच्छी ये वैल्यूटा यहाँ को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो जूल में पाइबे। ठीक अच्छे, तो ये आप लिखिपारे देखो ये जिनको लिखिपारे -13.6 इंटू 1.6 इंटू जेड स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर इंटू 10⁻¹⁹ जूल हो, तो यहाँ को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यूटा के पाए -2.18 इंटू 10⁻¹⁹ जेड स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर जूल, ये समस्त पाइबे। ठीक अच्छे, सो यू देखो आप दुटा यूनिट्रे पाइले फर्मूला कौन एनर्जी कैलकुलेट कर, गोटे हूँ इलेक्ट्रॉन वोल्ट्रे आउ गोटे हूँ जूल्रे, तो ये दुटा को आप मन रखेंगे जितेबाला इलेक्ट्रॉन वोल्ट्रे कैलकुलेट करेंगे तो से कौन मल्टीप्लाई करेंगे
-13.6 इंटू जेड स्क्वेयर अपॉन एन स्क्वेयर जिते बड़े जूल कैलकुलेट करेंगे कौन करेंगे देखो -2.18 इंटू 10 टू द पावर ऑफ -18 जेड स्क्वेयर अपॉन एन स्क्वेयर जूल। तो ये जेडटा कौन जेडटा हूँ एटॉमिक नंबर समस्त जानते ठीक अच्छे एंड एंडटा हूँ आपंकर ऑर्बिटर नंबर नंबर ऑफ ऑर्बिट। तो ये देखो आमको से कौन दे एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन द सेकेंड बोर ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम। तो हाइड्रोजन एटम रो एटॉमिक नंबर होची 1 तमने जेड ता 1 हिज बो आउ एन ता केते हिज बो 2 हिज बो। तो एटी जदी हमें फार्मूला पुट करबे तो एनर्जी ताले केते आसीबो देखंतु -2.18 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -18 ठीक अछि -18 जेड स्क्वायर ता आसीबो 1 अपॉन 4 जूल। तो एटा को जदी आपण माने कैलकुलेट करबे तो ए वैल्यू ता केते पाइबे -5.44 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल एटी आपण माने पाइ जेबे। तो एटा मु डायरेक्टली जूल रे कैलकुलेट करली जदि मु एटा को जूल रे कैलकुलेट न कर कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे कैलकुलेट करी थांती तो एटा कोन आइस त देखंतु -13.6 इनटू 1 बाय 4 ठीक अछि एति कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट हे तंदा याकू जदि आपण 4 रे डिवाइड करबे केते पाइबे -3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पाइबे। तापर आपण ए वैल्यू टा को मल्टीप्लाई कर देबे दैट इज -3.4 इनटू 1.6 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल जोटा आपण मानको इजी लागुची सेटा यूज करबे ठीक अछि। तो एटा को मल्टीप्लाई करबे जदि केते आसीबो 6 6 24 रु 4 हाथ वाला 2 4 1 4 18 22 2 24 रु 4 हाथ वाला 2 3 2 5 तो 5.44 दैट इज -5.44 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल एटा हे जो आपण मानको आंसर बुझी हला। तो सेकंड ऑर्बिट रे आपण को जो इलेक्ट्रॉन ता थिला तारो एनर्जी केते आसीबो ताले -5.44 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल दैट इज ऑप्शन डी टा हबो राइट आंसर ठीक अछि बुझी आसला समस्त को या फिर कहारो डाउट अछि एते तो कहारो भी डाउट नथिबो बिकॉज बहुत ही सिंपल क्वेश्चन टा थिला। तापर जेबा नेक्स्ट क्वेश्चन को देखत क्वेश्चन नंबर 6 हला 7 नंबर क्वेश्चन 7 नंबर क्वेश्चंस दे आइ छी व्हाट इज द एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन सेकेंड बोर्स ऑर्बिट ऑफ एल आई टू प्लस ठीक अच्छे माने लिथियम टू प्लस आपण दिखाई। तो यही जगह कौन कि सेकेंड ऑर्बिट रे इलेक्ट्रॉन रो एनर्जी टा केते हबो कैलकुलेट कर कि कहतु समस्ते ऑप्शन किसी भी दिया है केते आंसर इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी कहतु एंड जूल रे भी कहतु दुटा यूनिट कैलकुलेट करके कहतु। आउ यूनिट कन्वर्सन गुड़ाक आप मैंने मन रखुए जमी वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट पाइले सेटा केते जूल हो ठीक बिकज से सब जिन आप यूज हम क्वेश्चन में सिमिलरली आप समस्ते जूल टाक कैलोरी रे केमती कन्वर्ट करा जाए सेटा भी देखने वे जाइए आप समस्ते तो आप होमवर्क भी होती कि यहाँ यहाँ जो आप जूल रे बाहर कले यू कैलोरी रे कन्वर्ट कले केते कैलोरी हम सही समस्ते बाहर करके देखिए घरे सेम आस ओके देखिए सेम आस कौ आस थर्टी पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट रे ठीक आसा साइन नेगेटिव हम 61.2 सेम एज क्वेश्चन नंबर 6 हाँ मुझे जानी कि सेम एज क्वेश्चन नंबर 6 मुझे कैलकुलेट करने आपको देली ना मत जब कैलकुलेट करा तो मुझे निजे कर दे था आप कहीं कही था तो ये देखो आमको से देखिए कौन लिथियम देसी ना तो लिथियम पर जेड रैल्यूटा के हुए 3 हुए आउ एन टा तो आमको से 2 अलरेडी देसी। तो ये आम फर्मुला यूज करवा देखो फर्स्ट ऑफ ऑल 13.6 इंटू जेड स्क्वायर हो गए देखो 9 डिवाइडेड बाय 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो सामान आसवर तो चांसेस ना जो मैंने भी सामान कहल कमी सामान कहल मुझे तो बुझीप ठीक अच्छे बियंड दिस इमेजिनेशन। तो
वैल्यूटा आसो आपर 122.4 डिवाइडेड बाय 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। या को जब डिवाइड करबो केते पाइबो देखंतु 4 रे कैंसिल करले एटा आसो 30.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक अछि 30.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आसछि। 4 3 जे 12 जीरो पुट करबो 2 आसीबो 4 आसीबो तो 4 6 हां 4 6 30.6। ठीक अछि 30.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हला। तो बर्तमान एटा को जदि हमें जूल रे कन्वर्ट करबा तो जूल रे कन्वर्ट करले कोन आसीबो 30.6 इनटू 1.6 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल। तो ए वैल्यूटा केते आसीबो ताले देखंतु 30.6 इनटू 1.6 एटा आसीबो हमरो 49.28 इनटू 10 टू द पावर ऑफ -19 जूल जोटा कि नेगेटिव साइन हबो। तापर एठी जदि आमे कोन करबा एटा को जदि -18 रे करिया पई चाहू छ तो -18 रे करि परबा। ठीक अछि एठी 10 मल्टीप्लाई करबा एठी 10 डिवाइड कर देबा तो ए वैल्यूटा आसीबो हमरो कोन -4.928 इंटू 10 टू द पावर ऑफ -18 जूल। ठीक तो आपको जब एटा दिया तो ये टिक करेंगे जब एटा दिया ये टिक करेंगे जब एटा दिया ये टिक करेंगे तो बेसिकली आपसे ऑप्शन में ये जिनसटा दबो। ठीक अच्छे बिकज से आपको कैलकुलेट करवाई चाहूँ कि आप कैलकुलेट करें कि ना। आई होप समस्त को फर्मुला बुझा जाए कमी फर्मुला एप्लाय करेंगे। तो ये फर्मुलार बर्तमान एप्लीकेशन अच्छे ओके जो आम बोर्स मॉडल पढ़ुते ना तो से बोर्स मॉडल आम फर्मुलाटा को बर्तमान एप्लाय कर देखा कि यार आंसरटा के देख। क्वेश्चन नंबर 8 इन हाइड्रोजन एटम हु इज दिस बोर। इन हाइड्रोजन एटम an electron is present in a certain excited state having energy is equal to -0.85 electron volt maximum number of spectral lines in Balmer series will be option dela 2 1 4 3। theek achi in a hydrogen atom an electron is present in a certain excited state having energy gote electron ro energy ta amko de di chi तो से कहे मैक्सिमम नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस इन बाल्मर सीरीज। तो मैक्सिमम नंबर्स ऑफ बाल्मर सीरीज मैंने लाइन्स केतोटी हम बाल्मर सीरीज रे मैक्सिमम नंबर ऑफ लाइन्स केतोटी पाइबो। तो बर्तमान कौन कर एनर्जी टाक यूज कर नंबर्स ऑफ ऑर्बिट फाइंड करने मैंने हायर ऑर्बिट दैट इज एन वैल्यूटा को फाइंड करने यूज कर एन वैल्यूटा पाइ सारापर से टूटा को माइनस कर देव जी आसो से नंबर्स ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस। तो कर समस्ते टू बड़े फोर आओ बढ़िया टू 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 फोर टू।
ঠিক আছে স্যার, টু এন্ড ফোর ভিতরে আপনার আনসারটা আছে, দেখিয়া কোন আনসার আসছে। ঠিক আছে, সো আমি জানিছে কোন এনার্জির ফর্মুলা, দ্যাট ইজ ইলেকট্রন ভোল্টরে দিয়া হয়েছে, তো আমি ইলেকট্রন ভোল্টর ফর্মুলাটা ইউজ করবো, দ্যাট ইজ -13.6 ইন্টু জেড স্কোয়ার অপন এম স্কোয়ার। তো এটি জেড এটা কোন হবো, জেড টা ওয়ান হবো বিকজ অফ হাইড্রোজেন এটম। ঠিক, তো ওয়ান অপন এম স্কোয়ার এই ভ্যালুটা কাহা সহ সমান হবো কোচি, সি -0.85 ইলেকট্রন ভোল্ট সহ সমান হবো। তো এইটু যদি মু ক্যালকুলেট করবি এম স্কোয়ার, তো এম স্কোয়ারটা কত আসবে দেখুন, -13.6 ডিভাইডেড বাই 0.85 মাইনসরে করিদিও। কেমতি ক্যালকুলেট করবি দেখুন, মাইনস মাইনস তো ক্যানসেল হয়ে যাব, 13.6টাকে 13.6 রাখতু, এই ভ্যালুটাকে করিদিও 0.9, মানে আমি এপ্রক্স ভ্যালুটা ক্যালকুলেট করবো, তো 0.9 হয়েগলা। তো এইটু বর্তমানে দেখুন ডেসিমাল তো আপনার গায়েব হয়ে যাব, বিকজ দুইটা যাকরে গোটে পয়েন্টের ডেসিমাল আছে, তো এটা আসবে 136 ডিভাইডেড বাই 9। ତାକୁ ଯଦି କ୍ୟାନସେଲ ଆଉଟ୍ କରିବେ, ତ ନଅ ରେ ଯଦି କ୍ୟାନସେଲ କରିବେ, 9 1 9 4 6, ଦ୍ୟାଟ ଇଜ 9 5 45, ତ 1 ଆସିବ, ଫେର ସେଠି ପଏଣ୍ଟ ଦେବେ, ତ 15 ପଏଣ୍ଟ ସମଥିଂ ଆସୁଛି, ତ ସେଇ ଜିନିଷଟାକୁ ମୁଁ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବି, 16 ଲେଖିପାରିବି, ବିକଜ ଏଠି ଆମର କ'ଣ ଅଛି, ଏମ୍ ସ୍କୋୟାର ଅଛି। ତ ମୋତେ ଏଠି କ'ଣ ଦରକାର, ଗୋଟେ ପରଫେକ୍ଟ ସ୍କୋୟାର ଦରକାର, ଯାହାଫଳରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ହୋଲ୍ ନମ୍ବର ପାଇପାରିବି, ନେଚୁରାଲ ନମ୍ବର ପାଇପାରିବି। ଠିକ, ତ ଏଇଟାକୁ ମୁଁ 16 ନେଇଗଲି, ତ ଏମ୍ ସ୍କୋୟାର ଯଦି ସପୋଜ କରନ୍ତୁ 16 ଆସିଲା, ତ ଏନ୍ର ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ଆସିବ, ରୁଟ୍ ଓଭର ଅଫ 16, ନେଗେଟିଭ ତ ଏଠି ପସିବଲ ନୁହେଁ, ତ ପଜିଟିଭ ହିଁ ଆମକୁ ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତ 4 ଆସିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ହାୟର ଅର୍ବିଟ୍ଟା ଆମେ 4 ପାଇଗଲେ, ତ ହାୟର ଅର୍ବିଟ୍ଟା ଯଦି 4 ଅଛି, ତ ଆମକୁ ଦରକାର ଅଛି ବାଲମର ସିରିଜ ପାଇଁ ନମ୍ବର 9 ଦରକାର ଅଛି, ତ ଏଇଟା କେତେ ଆସିବ, 4 -2, ଦ୍ୟାଟ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 2, ତ 2 ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର, ଦ୍ୟାଟ ଇଜ୍ ଅପସନ୍ ଏ। ବୁଝି ଆସିଲା ସମସ୍ତଙ୍କୁ? ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 9, କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 9 ଅଛି, ୱେନ୍ ଏନ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଡୁ ଟ୍ରାଞ୍ଜିସନ୍ ফ্রম এন ইজ ইকুয়ালস টু 4 টু এন ইজ ইকুয়ালস টু 2, দ্য ইমিটেড লাইন অফ স্পেকট্রাম উইল বি, স্পেকট্রাম উইল বি, অপশন দিয়া হল ফার্স্ট লাইন অফ নিমান সিরিজ, সেকেন্ড অপশন দিয়া হল সেকেন্ড লাইন অফ বালমার সিরিজ। মু এক্সপ্লেন করুছি, আপনার কোশ্চেন নম্বর 9টা কো ফার্স্ট লিখুন, তারপরে ফার্স্ট লাইন অফ পাশ্চান সিরিজ, এন্ড অপশন ডি হচ্ছে সেকেন্ড লাইন অফ পাশ্চান সিরিজ, PASCHENACRIES। তো যে প্রিভিয়াস কোশ্চেনটা ক্লিয়ার হয়ে যাই, যোগ সে 9 নম্বর কোশ্চেনটা করতো, মু প্রিভিয়াস কোশ্চেনটা এক্সপ্লেন করে দেছি, কিধর গিয়া, হ্যাঁ, তো প্রিভিয়াস কোশ্চেন আপনার প্রবলেমটা কোণ হল দেখুন, আমি সে নম্বর অফ স্পেক্ট্রাল লাইনস ইন বাল্মার সিরিজ পচারি, তো এন র ভ্যালুটা আমি 4 পাইগলে। ঠিক আছে, তো হায়ার অর্বিটটা আমার 4 আসলে, তো 4 রু যদি মু সেকেন্ড বালমার সিরিজ মানে কোণ সেকেন্ড অর্বিট কু যদি জম্প করবি, সো নম্বর অফ লাইন্স কে আসবে, সেইটাই তো সে আমাকে পচারা, তো 4 রু যদি মু সেকেন্ড কু যাবি গোটে বালমার সিরিজ পাইবি, থার্ড রু যদি সেকেন্ড কু যাবি আউ গোটে পাইবি, আউ তো মু জম্প করি পারিবি, তো এই দুইটাই পাইলি, তো সেইপাই মু ফর্মুলা কোণ ইউজ কলি, হায়ার অর্বিট মাইনাস লোয়ার অর্বিট, বালমার সিরিজ র লোয়ার অর্বিটটা কেতে আছে 2 আছে, 4 -2 ইজ ইকুয়ালস টু 2 আসিগলা, এইটাই বসিলা। ওকে, 9 নম্বর আনসারটা কুহতু, মানে ইলেকট্রন টু ট্রানজিশন ফ্রম, ট্রানজিশন মানে কোণ জম্প, বিটুইন, ঠিক আছে, বিটুইন ট্রানজিশন মানে বিটুইন মঝিরে, মানে ইলেকট্রন টু ট্রানজিশন ফ্রম 4 টু 2, দ্য ইমিটেড লাইন স্পেকট্রাম উইল বি, তো ইমিটেড লাইন স্পেকট্রামটা কোণ হব, লিমান হব, বালমার হব, পাশ্চান হব, পাশ্চান হব, অপশন বি, বড়িয়া বড়িয়া, তার আনসারটা কোণ হব, পাশ্চান হব, বালমার হব, বালমার এইটাই হব, বিকজ ফোর্থ অর্বিট রু সেকেন্ড অর্বিট কু জম্প করুছি, সব বালমার হব, এন্ড সেকেন্ড লাইন কেমতি হলে দেখুন, 4 রু থার্ড কু যে জম্প করব সেটা ফার্স্ট লাইন হব, তারপরে 4 রু সেকেন্ড কু জম্প করব, এটা সেকেন্ড লাইন, তো সেইপাই লেখা হল সেকেন্ড লাইন অফ বালমার সিরিজ। ঠিক আছে, আই থিঙ্ক আপনার বুঝি আসব, কোশ্চেনটা বহুত সিম্পল লা, তারপরে যা নেক্সট কোশ্চেন কু, কাহার ডাউট নাই তো এই কোশ্চেনতে, নেক্সট কোশ্চেন লিখুছি, কোশ্চেন নম্বর 10 করতু সমস্তে, এন ইলেকট্রন অফ মাস
9 into 10 to the power of minus 28 gram is traveling with a velocity, (1.5 × 10⁸ m/s). Find its wavelength. Find its wavelength. ठीक अच्छे ऑप्शन दे 5 × 10⁻²/m। ऑप्शन बी दे 5 × 10⁻¹₁ m। ऑप्शन सी दे 5 × 10⁻²/cm। एंड ऑप्शन डी दे 5 × 10⁻¹₁ cm। तो कौट आंसर हम कहतु समस्ते। अच्छा ये क्वेश्चन टाक समस्ते ट्राए करूँ स्क्रीनशॉट मारिकी मो नेक्स्ट क्वेश्चन गोटे लिखुची है ना। समस्ते स्क्रीनशॉट मार दिंतु। नेक्स्ट क्वेश्चन गोटे अच्छे 11 नंबर क्वेश्चन। द डी प्रॉब्ली जिते बड़े ओस्टेड रो क्वेश्चन दिए ना सेठी लिखी दिए डी ब्रोगली बोली लिखी दिए, बट जिते बड़े सीएसटी रे क्वेश्चन दिए सेठी लिखे नहीं डी ब्रोगली लिखे नहीं, सेठी आपण निजे यूज करिवे। द डी ब्रोगली वेवलेंथ दैट कांसेप्ट समान थे दिते देखरे। पार्टिकल ऑफ मास 0.001 kg एंड मूविंग विथ velocity 100 m/s is given by option dela 6.62 × 10⁻¹⁴ m, tapare 6.62 × 10⁻³ m, option c dela 6.62 × 10⁻¹⁵ m, एंड ऑप्शन डी दला 6.62 × 10⁻³ m। तो आई थिंक क्वेश्चन रो आपण मन को कहीदेली जो डी ब्रोगली लिखा थी सेटा जानी जेबे ऑस्टेट क्वेश्चन नै गिना ऑस्टेट क्वेश्चन रे लिखी दिए डी ब्रोगली बोली किना, बट सीएसटी क्वेश्चन रे लिखे नै। तापर आ गोटे क्वेश्चन मु लिखु छी लास्ट क्वेश्चन। इफ P1 P2 P3 डॉट डॉट PN represent the energy of first, second, third and nth cell respectively, then code true hobo E2 - E1 > E3 - E2 > EN - EN - 1। ऑप्शन ए ऑप्शन बी देला E2 - E1 < E3 - E2 > EN - EN - 1। ऑप्शन सी देला E2 - E1 = E3 - E2 = EN - EN - 1। ठीक अच्छे एंड ऑप्शन डी देला नॉन ऑफ दीज। तो आई थिंक समस्त क्वेश्चन टा कर दे थे 10 नंबर क्वेश्चन टा। सो आंसर के तहत लिखो तो मुझे देखो जी आंसर है बी ऐसे ले समस्त पर ओके 9 नंबर है 9 नंबर सॉरी सर लानी 9 नंबर है दोहरी के क्वेश्चन 9 नंबर को भूल जान तो 10 नंबर करो तो देखो तो एन इलेक्ट्रॉन ऑफ मास 9 × 10⁻²⁸ g गोटे इलेक्ट्रॉन रो मास दे वेलोसिटी दे वेवलेंथ पचार तो मुझे आप मास वेलोसिटी जोटे थी और वेवलेंथ विषय रिलेशन पचार तो यूज करेंगे कौन डी ब्रोगली इक्वेशन। तो डी ब्रोगली इक्वेशन रो फॉर्मूला समस्त जानते लैम्डा इज इक्वल्स टू कौन एच बाई एम वि तो एच टे कौन हम आम देखो 6.625 × 10⁻¹³ kg/m² / s² डिवाइडेड बै कौन आस देखो आमको मास के दिखाई 9 × 10⁻²⁸ g तो 9 × 10⁻²⁸ g इंटू वेलोसिटी आमको मीटर पर सेकेंड रे दिया है तो 1.5 × 10⁸ m/s। तो ये जब कन्वर्ट करेंगे खाली किलोग्राम को कन्वर्ट करेंगे आ क्या कन्वर्ट करवा दरकार नहीं तो ये कैसे आसो 6.625 × 10⁻¹³ × 10⁻³ g
मीटर स्क्वायर पर सेकेंड डिवाइडेड बाई 9 × 10⁻¹⁵, 9 × 1.5 कर दिखु समस्ते दैट इज 13.5 नौ पंजे 45 नौ की नौ चार तेरह। हाँ तापर ये कैसे आसो 10⁻¹⁰ ग्राम मीटर पर सेकेंड। तो ये देखो ग्राम ग्राम कैंसल, सेकेंड सेकेंड कैंसल, मीटर मीटर कैंसल, तो रही कि मीटर में रोक बिकज वेवलेंथ आम कैलकुलेट करुचे। तो फर्स्ट कथा तो आम एठ कौन एक्चुअली सॉल्व कर दबा, देखो फर्स्ट आम सॉल्व कर जो आम 10 रो पावर गुड़ाक अच्छे आम फर्स्ट सॉल्व कर। तो देखो ये कैसे अच्छी 10 रो पावर -34 अच्छी आउ डिनोमिनेटर दिया है -10, तो माइनस ऑफ -10 मैंने +10 हो, तो 10 रो पावर -24 पाइले, ठीक अच्छे -24 पाइले। ता सहित कौन दिखाई आमको देखते जस्ट ओके ओके ये 20 हे मु 10 कर दे 20 हे, तो ये 20 है कैसे आसो 10 रो पावर -14 आसो एंड 10 रो पावर 3 अच्छी, तो या एड कर दिखाँ एड करदे के 10 रो पावर -11 पाए, तो 10 रो पावर 11 मैंने 10 रो पावर आम काम फास्ट कौन करदे कम्प्लीट करदे ठीक। तो इंटू 10 रो पावर -11 मीटर लिखि दिखाँ ठीक। तापर एटा जो अच्छे 6.625 डिवाइडेड बाय 13.5 या सल्व करूँ, या जब सल्व करेंगे कैसे पाए देखो ये 6 अच्छी, तो यहाँ को 6 लिखो आउ ये कैसे दिखाई 13.5 दिखाई मैंने नियरली इक्वल्स टू 12, तो 6 by 12 कैसे आसो 0.5 आसो कि नहीं 0.5 आसो, तो यार वैल्यूटा के देखो 0.5 इंटू 10⁻¹⁰ मीटर। तो दिस इज इक्वल्स टू या जब आउ सल्व करेंगे यहाँ पाए 5 × 10⁻¹⁰ मीटर, ये आपंकर वेवलेंथ बुझे आसला। तो यहाँ आमको कौटे दिखाई देखो ये ऑप्शन ए रे दिखाई, सो ऑप्शन ए हम यार आंसर, समस्ते बी आंसर करते ओके, तो यार आंसरटा हम कौन ऑप्शन ए। तापर नेक्स्ट क्वेश्चन को जी, नेक्स्ट क्वेश्चन करूँ समस्ते। द डी ब्रोगली वेवलेंथ ऑफ ए पार्टिकल ऑफ मास दिखाई आमको 0.001 kg मूविंग विथ अ वेलोसिटी 100 मीटर पर सेकेंड इज गिवन बाय। तो यू जब सल्व करेंगे कैसे आसो 6.625 × 10⁻¹⁴ 33 मीटर ठीक अच्छे। तो ये कौटे दिखाई देखो ऑप्शन बी रे दिखाई, सो ऑप्शन बी हिज यार करेक्ट आंसर। तो ये भी किसी ना बहुत सिंपल क्वेश्चन था रईट। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर क्वेश्चन करूँ, 12 नंबर क्वेश्चन इफ E1 E2 E3 …EN रिप्रेजेंट्स द एनर्जी ऑफ फर्स्ट सेकेंड थर्ड ऑर्बिट ऑफ द थर्ड ऑर्बिट रेस्पेक्टिवली, देन कौ स्टेटमेंट आमर ट्रु हम से कौच करूँ समस्त ये लॉजिक टी लगे बस आउ कि ना क्वेश्चन टाइप सॉल्व हो आराम से। ऑप्शन बी जो मानकर अच्छे ठीक अच्छे 12 नंबर क्वेश्चन टा करूँ। ट्वेल्व बी ओके बी बी ए ए ओके ए भी आसला बी भी आसला देखिया कौन हो आंसर। ए बी आसूँ ना ओके, ताले मुझे सल्व करुचे देखो आम एनर्जी फॉर्मूला कौन पढ़े, एनर्जी फॉर्मूला पढ़े -13.6 × Z² अपॉन एम स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट पढ़े ठीक अच्छे। तो ये आमको सी जहाँ भी एटम दे था कौ एटम दिखाई से जाना नहीं, मैंने जेड तो आम कौन ना जेड तो आम समस्त फिक्स ना, बट ये ऑर्बिट गुड़ाक डिफरेंट डिफरेंट अच्छी, फर्स्ट ऑर्बिट, सेकंड ऑर्बिट, थर्ड ऑर्बिट, फोर्थ ऑर्बिट, ये प्रकार ऑर्बिट गुड़ाक डिफरेंट डिफरेंट अच्छी। तो मुझे जब E1 पर एनर्जी कैलकुलेट करी तो ये वैल्यूटा कैसे आसो -13.6 × Z² डिवाइडेड बाय 1 आसो ठीक ना, नहीं ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट आसो। तापर E2 जब मुझे काढ़ी से आसो -13.6 × Z² अपॉन 4 आसो। तो यू देखो आपने डिनोमिनेटर किए अच्छी 1 अच्छी, एटी डिनोमिनेटर किए अच्छी 4 अच्छी।
तो ଯେତେବେଳେ ଆମର ଡିନୋମିନେଟର କ'ଣ ହବ, ନ୍ୟୁମେରେଟର ଭ୍ୟାଲୁଟା ସମାନ ଥିବ, ଡିନୋମିନେଟରଟା ଆମର କ'ଣ ହବ ନା ବଢି ବଢି କିନା ଯିବ। ଯେତେବେଳେ ଡିନୋମିନେଟରଟା ବଢି ବଢି ଯିବ ତ ସେତେବେଳେ ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ହେଇଯାଏ, କମି କମି କିନା ଯାଏ। ବଟ୍ ଯେହେତୁ ନେଗେଟିଭ ଅଛି ତ ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଇ ଟୁର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଗ୍ରେଟର ହେଇଯିବ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିକି କହୁଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ସପୋଜ କରନ୍ତୁ ଏଠି ଆମକୁ ଦିଆ ହେଲା 2/5 ଆଣ୍ଡ 2/10। ତ ଏଇ ଦୁଇଟାକୁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା, ଦୁଇଟା ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ଗ୍ରେଟର କିଏ ଅଛି, ଗ୍ରେଟର ହେଉଛି 2/5, ବିକଜ୍ ନ୍ୟୁମେରେଟର ସମାନ ଅଛି ଡିନୋମିନେଟର ଛୋଟ ଅଛି। ବଟ୍ ମୁଁ ଯଦି ଏଠି କ'ଣ କରିବି ନା ନେଗେଟିଭ ସାଇନ୍ ଗୋଟେ ଲଗେଇଦେବି, ତ ନେଗେଟିଭ ସାଇନ୍ ଲଗେଇଦେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାଇନ୍ ଅଫ୍ ଇନିକ୍ୱାଲିଟିଟା ବି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ। କେମିତି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହୁଥିଲେ ବଡ଼ ଅଛି ସେଇଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଛୋଟ ହେଇଯିବ, ଆଉ ଏଇ ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ବଡ଼ ହେଇଯିବ। ବୁଝି ଆସିଲା? ତ ଏଠି ଆମେ ସେଇ କନସେପ୍ଟଟା ୟୁଜ୍ କରିବା। ତ ଏଠି ଆମର କ'ଣ ହେବ ତାହେଲେ, ଇ ଟୁଟା ଗ୍ରେଟର ହେବ କି ନାହିଁ, ଇ ଟୁଟା ଗ୍ରେଟର ହେବ ଇ ୱାନ୍ ଠାରୁ। ତ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ତାହେଲେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଇ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଇ ୱାନ୍ କରିବା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଇ ଟୁ ମାଇନସ୍ ଇ ୱାନ୍ ଯଦି କରିବେ ତ ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ଆସିବ, ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆପଣଙ୍କର ଓବିଏସଲି ପଜିଟିଭ ଆସିବ, ଯେତେ ବି ଭ୍ୟାଲୁ ଆସିବ ଠିକ୍ ଅଛି, ସେଇଟା ଆମର ମ୍ୟାଟର ନୁହେଁ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଯଦି ବାହାର କରିବା ଇ ଥ୍ରୀ, ଇ ଥ୍ରୀଟା କେତେ ଆସିବ, -13.6 ଇଣ୍ଟୁ ଜେଡ୍ ସ୍କୋୟାର ଅପନ୍ ଥ୍ରୀର ସ୍କୋୟାର, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 9 ହେଇଯିବ ଠିକ୍ ଅଛି। ସୋ ଏଠି ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ଇ ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ଇ ଟୁ କରିବେ। ତ ଏଇ ଦୁଇଟା ଭିତରେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଡିଫରେନ୍ସଟା କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଧିକା ଆସିବ, ଡିଫରେନ୍ସଟା କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଧିକା ଆସିବ। ଡିଫରେନ୍ସଟା ଓବିଏସଲି ଏଇଠି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହବ, ଏଇଠି ଆପଣଙ୍କର ଡିଫରେନ୍ସଟା କମିଯିବ ଏଜ୍ କମ୍ପେୟାର ଟୁ ଦିସ୍, ୟେସ୍ ଅର୍ ନୋ? ବିକଜ୍ ଏଇଠି ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହେଉଛି ନା, ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆପଣଙ୍କର କମିଯାଉଛି, ମାନେ ଯେତିକି ବି ଭ୍ୟାଲୁଟା ଅଛି ଏଠି ତା କମ୍ପାରିଜନରେ ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ହେଉଛି, ବଢ଼ିଯାଉଛି କି ନାହିଁ, ଭ୍ୟାଲୁଟା ବଢ଼ିଯାଉଛି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 9 ହେଇଯାଉଛି। ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି? ତ 9ରୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଦେଖନ୍ତୁ 4କୁ ମାଇନସ୍ କରିବା, ଓବିଏସଲି ଏଠି ଭ୍ୟାଲୁଟା ଅଧିକ ହେବ। ସିମିଲାର୍ଲି ଯଦି ଆମେ ଇ 4 ବାହାର କରିବା ତ ଇ 4ଟା କେତେ ଆସିବ, -13.6 ଇଣ୍ଟୁ ଜେଡ୍ ସ୍କୋୟାର ଅପନ୍ 16। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆଉ ବଢ଼ିଗଲା, ଠିକ୍ ଅଛି, ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆଉ ବଢ଼ିଗଲା। ତ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଡିଫରେନ୍ସଟା ହେବ ସେଇ ଡିଫରେନ୍ସଟା ଆଉ ଅଧିକା ହେବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଇ 4 ମାଇନସ୍ ଇ 3ର ଡିଫରେନ୍ସଟା ଆଉ ଅଧିକା ହେବ। ତ ଏଇଠୁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖି ଦେଖିକିନା ଯିବା, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଡିଫରେନ୍ସଟା ବାହାରିଲା ଏଇ ଡିଫରେନ୍ସଟା ସବୁଠାରୁ କମ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଏଇ ଡିଫରେନ୍ସଟା ଟିକେ ଅଧିକା ହେଲା, ଏଇ ଡିଫରେନ୍ସଟା ତା'ଠାରୁ ଅଧିକା ହେଲା। ତ ଏମିତି ଯଦି ଆମେ ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମ ଯାଇକିନା ଯିବା ତ ଡିଫରେନ୍ସଟା କେତେ ହେବ, ବଢି ବଢିକିନା ଯିବ, ପୁରା ଡବଲ ଟ୍ରିପଲ ଏଇଭଳିଆ ବଢି ବଢି ଯିବ, ଠିକ୍। ତ ତାହେଲେ ଆମର ସିରିଜଟା କେମିତି ବଢିବ, ଦେଖନ୍ତୁ ଇ 2 ମାଇନସ୍ ଇ 1 ଏଇଟା ଲେସ୍ ହେବ କାହାଠାରୁ, ଇ 3 ମାଇନସ୍ ଇ 2 ଠାରୁ ଲେସ୍ ହେବ। ତାପରେ ଏଇଟା ଲେସ୍ ହେବ କାହାଠାରୁ, ଦେଖନ୍ତୁ ଇ 4 ମାଇନସ୍ ଇ 3 ଠାରୁ ଲେସ୍ ହେବ। ତ ଏମିତି ଯଦି ଆମେ ଯିବା ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର କରେକ୍ଟ ହେଇଯିବ, କ'ଣ, ଇଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଇଏନ୍ ମାଇନସ୍ 1। ତ ଏଇଟା ହେବ ଆପଣଙ୍କର ସିରିଜର କରେକ୍ଟ ଅର୍ଡ଼ର। ତ ଏଇଟା ଆମକୁ କେଉଁଠି ଦିଆହେଇଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆମକୁ ଅପସନ୍ ବିରେ ଦିଆହେଇଛି, ସୋ ଅପସନ୍ ବି ହେବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ବୁଝି ଆସିଲା ୟା ପରେ କାହାର ଡାଉଟ୍ ଅଛି? ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଆମର ଲାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ଆଜି ଆମର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଗଲା। ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଆମର ଯେତେ ବି ବାକି ପାର୍ଟ ରହିଛି। ଓକେ, ଆଜି ଆମେ ହାଇଜେନବର୍ଗ ଅନ୍ସର୍ଟେନିଟି ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଯାଇକିନା ଗଲେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ ଟପିକ୍ ଗୁଡ଼ାକୁ, କ୍ୱାଣ୍ଟମ୍ ନମ୍ବର ଏସବୁକୁ କରିବା। ତ କାହାର କ'ଣ ଡାଉଟ୍ ଅଛି କୁହନ୍ତୁ। ଅନମ୍ୟୁଟ୍ ହେଇକି କୁହନ୍ତୁ, କାହାର ଯଦି କିଛି ବି ଡାଉଟ୍ ଅଛି, ବୁଝି ଆସିଲାନି କେଉଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ଆଜି ଯେତେ ବି କଲେ। ସାର୍ 7 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, 7 ନମ୍ବର ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଏନର୍ଜି ଅଫ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ ସେ କ'ଣ ଡାଉଟ୍ ଅଛି ଇନ ସେକେଣ୍ଡ ବୋର୍ ଅର୍ବିଟ? ଏଲ୍ଆଇ 2+ ପାଇଁ, 2+ ପାଇଁ କିଛି ଚେଞ୍ଜ ହବନି କି? ନା, 2+ ପାଇଁ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଖାଲି ସେ କନଫ୍ୟୁଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଦେଇଛି। 2+ ଆପଣଙ୍କୁ ସେ କହୁଛି କି ତାର ଏନର୍ଜି ମାନେ ନମ୍ବର ଅଫ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ କେତେ ଅଛି, ବଟ୍ ଆମର ନମ୍ବର ଅଫ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନରେ କିଛି କାମ ହିଁ ନାହିଁ, ଅର୍ବିଟରେ କାମ ଅଛି, ଅର୍ବିଟରେ କାମ ଅଛି ଆଉ ଆଟମିକ ନମ୍ବରରେ କାମ ଅଛି। ଫର୍ମୁଲାରେ କେଉଁଠି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳୁଛି କି ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ କେଉଁଠି ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳୁଛି ନାହିଁ, ନାଇଁ ସାର୍, ତ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନର କାମ ମୁଁ ହିଁ ନାହିଁ, ସେଇଟା ସେଇଟା କନଫ୍ୟୁଜ୍ ପଚାରୁଛି। କରିବା ପାଇଁ ଦେଇଛି। ଆଜ୍ଞା ସାର୍, ଧନ୍ୟବାଦ। ଓକେ, ଆଉ କାହାର କିଛି ବି ଡାଉଟ୍? ଆଚ୍ଛା, ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ ମୁଁ କହିଦେବି ସାର୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଲାଷ୍ଟ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ ଲାଷ୍ଟ ନେକ୍ସଟ, ହଁ 12 ନମ୍ବର କ'ଣ, ସେ 12 ନମ୍ବରରେ ଆମର ସେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ ଯେଉଁ ଅର୍ବିଟ ଅଛି ଆଟମ୍ରେ, ହଁ ଏଇଟା ଏଇଟା କୁହନ୍ତୁ। ଯେଉଁ ଅର୍ବିଟ ଅଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅର୍ବିଟ, ସେକେଣ୍ଡ ଅର୍ବିଟ, ସେ ସେଲ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି, ତା ଦେହରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେଲ୍ରେ ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନର ଏନର୍ଜି ଅଧିକ ଥାଏ ନା, ଇ ସେଲ ୱାନ୍ କେମିତି ଏନର୍ଜିଟା ଅଧିକା ହେଉଛି, ଆପଣ ଟିକେ ଏଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ କରିଗଲା। ଫର୍ମୁଲା ତ ହେଲେ ହଉନି, ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ କାଢ଼ିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଏନର୍ଜି ଦରକାର ସେଟା ସେ ଅଲଗା ହେବ। ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଦୁଇଟାକୁ କମ୍ପେୟାର କରନ୍ତୁ, କେଉଁଠି ଆପଣଙ୍କର ଅଧିକ ହେଉଛି, ଯେଉଁ ଭ୍ୟାଲୁଟା ଛୋଟ ହେବ ନେଗେଟିଭ ପାର୍ଟରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା। ମନେ କରନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆସିଲା, ସପୋଜ କି ଏଇଟା ଆସିଲା ଆମର -13.6 ଯେଉଁ ଦିଆ ହେଇଛି, ଏଇଟା ମନେ କରନ୍ତୁ କି କିଛି ବି ଗୋଟେ ଭ୍ୟାଲୁ ଆସିଲା, ସପୋଜ 0.5 ଆସିଲା, -0.5।
ଏଇଟା ମନେ କରନ୍ତୁ 0.3 ଆସିଲା, ଏଇ ଦୁଇଟା ଭିତରୁ କୋଉଟା ଗ୍ରେଟର ହବ? ଏଇଟା ଗ୍ରେଟର ହବ ନା, ମାଇନସ୍ 0.3। ତ ଇ ଟୁର ଅବଭିୟସଲି ଗ୍ରେଟର ହଉଛି। ହଁ ସାର୍ ଠିକ୍ ଅଛି, ବୁଝିଲି ସାର୍। ତ ଆଉ କାହାର କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି କୁହନ୍ତୁ। ହଁ ତ ମୁଁ କ'ଣ କହୁଥିଲି କି ନେକ୍ସଟ, ହଁ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ ନା, ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ କାଲି କରିବାନି, ନେକ୍ସଟ ଡେ ଆମେ କରିବା। ନେକ୍ସଟ ମାନେ ଆଜି ହେଉଛି କେତେ ତାରିଖ, 10 ତାରିଖ ନା, 11 12, 12 ତାରିଖ ମନ୍ଡେ ଆମେ କରିବା। ଇଭିନିଂରେ ହିଁ କରିବା, ଇଭିନିଂରେ ଟାଇମିଂଟା ଆପଣଙ୍କର 7ଟାରେ କରିବା କି 6ଟାରୁ କରିଦେବା? ତ 6ଟାରେ କରୁ, 6ଟାରେ କରିଦେବା, 6ଟାରୁ ଠିକ ଅଛି ତାହେଲେ 6 PM କରିଦେବା। ତମର ସାତଟାରେ କରିଦେବା, ହଁ ସାର୍ 8 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନରେ ଯୋଉ n is equal to 4 ହେଲା ସାର୍, ତାପରେ ଯୋଉ ବାଲମେର ସିରିଜ ର ସେଇଟା ଟିକେ କାଉଣ୍ଟ ସାର୍, ସେଇଟା ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ସ୍ତ୍ରୀ ହଉଛି ସାର୍। ଯୋଉ 8 ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 8 ସାର୍, n is equal to 4 n is equal to 4, ହଁ କ'ଣ ହେବ ସାର୍, ସେଇଟା 2 ହବ ନା 3 ହବ ସାର୍? କେମିତି ହବ 4 କୁ ଯଦି ଆପଣ ଜମ୍ପ କରିବେ ବାଲମେର ସିରିଜ କୁ କେତେ ପାଇବେ? 4 3 ଫୋର୍ ରୁ ଟୁ କୁ ଗୋଟେ ଯିବେ, 3 ରୁ 2 କୁ ଗୋଟେ ଯିବେ, ଆଉ 2 ରୁ 2 କୁ ଯିବେ କି ନାଇଁ ନା? ତ ଦୁଇଟା ହି ତ ଆମକୁ ମିଳୁଛି। ଆଉ ଫର୍ମୁଲା ବି ଲଗେଇକି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ, ହାୟର ଅର୍ବିଟ ମାଇନସ୍ ଲୋୟର ଅର୍ବିଟ, N2 ମାଇନସ୍ N1, ଏଠି ବି 2 ଆସୁଛି, ତ 3 ତ ଆସୁ ହି ନାହିଁ ନା ଆମର। ସାର୍ ଏଇଟା ଟିକେ କନଫ୍ୟୁଜ୍, ଯେତେବେଳେ କି ସାର୍ ଆମର ଆନ୍ସର୍ ଯୋଉ 4 ହେଲା ସେଟା କେବଳ n ବାହାରିଲା, ତାପରେ ଆମେ ଯୋଉ ନମ୍ବର ଅଫ ସ୍ପେକ୍ଟ୍ରମ ଇନ ବାଲମର ବି ଚେକ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ସାର୍। ସେଇଟାଇ ତ ପଚାରୁଛି ନା ଆପଣଙ୍କୁ, ନମ୍ବର ଅଫ ସ୍ପେକ୍ଟ୍ରାଲ ଲାଇନ, ଓକେ ସାର୍, ଏଇ ଡାଟାଟାକୁ ୟୁଜ୍ କରିକି n ର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଫାଇଣ୍ଡ କରିବେ, ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ୟୁଜ୍ କରିବେ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ତ ମୁଁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଗୁଡ଼ାକ କରେଇଲି, ଏନର୍ଜି କେମିତି ଫାଇଣ୍ଡ କରାଯାଏ, ତ ସେଇଟା ଏଠି ୟୁଜ୍ ହେଉଥିଲା। ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ ଆମେ କରିବା, ନେକ୍ସଟ ଆମର 12 ତାରିଖ କରିବା, 7ଟାରେ କରିବା, 7ଟାରେ ସମସ୍ତେ କମ୍ଫର୍ଟେବଲ୍ ଅଛନ୍ତି, ତ 7ଟାରେ ଗଲେ ବେଟର ହେବ ଏଠି। ସାର୍ ସାର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନଟା ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱେଶ୍ଚିନଟା ଟିକେ ଦେଖାନ୍ତୁ। ରେକର୍ଡେଡ୍ ଅଛି, ଆପଣ ଦେଖି ନେବେ ପରେ, ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ଆଜ୍ଞା ହଁ ସାର୍, ରେକର୍ଡେଡ୍ ଅଛି, ଯଦି ଏବେ ଦେଖି ନାହାନ୍ତି କରିନାହାନ୍ତି ପରେ ଲେଟ୍ରେ ଜଏନ୍ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ, ତ ଦେଖି ନେବେ, ରେକର୍ଡେଡ୍ ତ ଅଛି, ଆଉ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାହିଁ। ସାର୍ ଟିକେ 6ଟାରେ କ୍ଲାସ୍ କରନ୍ତୁ, ଆଗରୁ 6ଟାରେ ହଉଥିଲା ନା, ସେଇ ଅନୁସାରେ ଟାଇମଟା ଆଡଜଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା, ତ ଏବେ 7ଟାରେ କଲାବେଳକୁ ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛି। 6ଟାରେ କରନ୍ତୁ ସାର୍ ଟିକେ। ସାର୍ 5:30ରେ 6ଟା ଭିତରେ କରନ୍ତୁ। ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସଟା 7ଟାରେ କରିଦେବା, ତାପରେ ତାପରେ ଯୋଉ କ୍ଲାସ ଗୁଡ଼ାକ କରିବା ସେଗୁଡ଼ାକ ଏଜ୍ ୟୁଜୁଆଲ ଯେମିତି କରୁଥିଲେ ସେମିତି କରିବା ଆଉ ନା, ଚଳିବ ତ? ୟେସ୍ ସାର୍, 7 PM ସାର୍। ଆଜ୍ଞା ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସଟା 7 PM ରେ କରିଦେବା, ଯୋଉ 12 ତାରିଖରେ, ଆଜ୍ଞା ତାପରେ ଫାଷ୍ଟ ଯୋଉ ଆମର ଟାଇମିଂ ଥିଲା 6ଟାରୁ ସେମିତି କରିବା। 5:30 ସାର୍, ଏହାପରେ ଯୋଉ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ 5:30 6ଟା ଭିତରେ କରିବା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା ଆଉ କାହାର କିଛି ଡାଉଟ୍ ନାହିଁ ତ? ଆଜିର କ୍ଲାସ ବୁଝି ଆସିଲା ନା ସମସ୍ତଙ୍କୁ? ସାର୍, ଏଇ ବଡ ବଡ କ୍ୟାଲକୁଲେସନ ସଲ୍ଭ କରିବୁ, ଏ ଯୋ ଡେସିମାଲ ନମ୍ବରଟା ମାନେ କ'ଣ ହୋଲ ନମ୍ବର ଦେଇ କରିବୁ? ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ ନେଇକି କରିବେ, ଏଥିରେ ଆଉ କିଛି ମାନେ ସେମିତି ଆପଣ ପୁରା ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିବେ ସେମିତି ନାହିଁ, ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ କାଲକୁଲେଟ କରିବେ, ପାଖାପାଖି ଯୋଉଟା ଆସିବ ସେଇଟାକୁ ନେଇକି କରିବେ ଆଉ, କାହିଁକି ନା କାଲକୁଲେଟର ତ ଏଲାଉ ହବନି ସେଠି, ଆଉ ଏତେ ଟାଇମ ନେଇକି ଆମେ ସେଠି ପୁରା ଖାତା କଲମରେ ଧରିକି ଲେଖି, ଆଉ ଗୋଟେ ବି ପେପର ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଆ ହେଇଥିବ ଏକ୍ସାମରେ, ତ ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ ହି ବାହାର କରିବେ ସେଠି। ଆଉ ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ ବି କିଛି କିଛି ଜାଗାରେ ମୁହଁରେ କାଲକୁଲେଟ କରିବେ, ଯେମିତି ଏଇ ଭ୍ୟାଲୁଟା ଅଛି, ତ ଏଟାକୁ 13.6 ଲେଖିଲେ, ଏଟାକୁ 0.9 ଲେଖିଲେ, ତ ଜାଣିଗଲେ କି ଆପଣଙ୍କର ଡେସିମାଲଟା ଏଇଠୁ ଉଠି ହେଉଛି, ତାପରେ ମୁହଁରେ କାଲକୁଲେଟ କରିଦେଲେ ପାଖାପାଖି 15 ଆସୁଛି, ତ n² ଅଛି, ତ 16 ନେଇଗଲେ ଗୋଟେ ହୋଲ ନମ୍ବର ମିଳିଯାଉଛି, ତାପରେ ସଲ୍ଭ କରିବେ, ତ ସେମିତି ହିଁ କରାଯାଏ। ଆଉ ଯେଉଁଠି ମାନେ ବଡ଼ ଆପଣଙ୍କୁ ଡେସିମାଲ ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଥିବ ଯେମିତି ଏଠି ଅଛି, ତ ସେଇ ଜାଗାରେ ଟିକେ ଲେଖି ଲେଖିକି କରିବେ, ବିକଜ ଭୁଲ ହେବାର ଚାନ୍ସେସ ଥାଏ। ସାର୍ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ ଟପିକ୍ କ'ଣ ସାର୍? ଏଇଟା ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଅଫ୍ ଆଟମି ରହିବ, ବଟ୍ ଲାଷ୍ଟ ପାର୍ଟ, ଏବେ ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ପାର୍ଟରେ ଆମର ଯାହା ଥିଲା ସେଗୁଡ଼ାକ ତ ଆମେ କଲେ, ବୋର୍ ମଡ଼େଲ, ହାଇଜେନବର୍ଗ, ଡି ବ୍ରୋଗ୍ଲି, ୟା ଉପରେ ଯେଉଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଗୁଡ଼ାକ ଆସିଲା ସେଗୁଡ଼ାକ କଲେ। ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସରେ ଆମେ କ୍ୱାଣ୍ଟମ୍ ନମ୍ବର, ତାପରେ ଯେଉଁ ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ଆଫବା ପ୍ରିନ୍ସିପାଲ, ଏଇସବୁ ଯେଉଁ ଅଛି ତାକୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ ଗୁଡ଼ାକ ଆରେଞ୍ଜ କରାଯାଏ, ତା ଉପରେ ଯେଉଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଗୁଡ଼ାକ ଆସିଛି ସେସବୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଆଉ। ଆଜ୍ଞା ଓକେ ଓକେ ସାର୍, ଠିକ୍ ଅଛି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ହଁ ସାର୍ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।